Good morning, friends. My name is Dr. Pritosh Srivastava. I am pediatrician and neonatologist at Synergy Institute of Medical Science, Dehradun. Today we are going to discuss healthy eating habit in children. Eating habit start from 6 months onward when we start complementary feed. ऐसा नॉर्मली देखा गया है कि बच्चों को जब फीड कराते हैं तो मोबाइल या टेलीविज़न के सामने हम फीड कराना स्टार्ट करते हैं, लेकिन कुछ समय के बाद ये बच्चों की हैबिट का पार्ट हो जाता है और बच्चे बिना मोबाइल या टेलीविज़न के फीड लेना मना कर देते हैं। तो हमें इस तरह की हैबिट से बचने के लिए शुरुआत में ही कदम उठाने चाहिए। बच्चों को अर्ली एज में किसी भी तरह का जंक फूड प्रोवाइड नहीं करना चाहिए, किसी भी तरह के जंक फूड का एक्सपोजर उन्हें नहीं देना चाहिए। इन द अर्ली एज हम बच्चे को कम से कम 4 से 5 बार फीड देते हैं, इन बिटवीन स्नैक्स दिया जाता है। कोशिश ये होनी चाहिए कि मोस्ट ऑफ द टाइम होममेड फूड हो और हर बार फूड आइटम बदल बदल के दिया जाए। मोनोटोनस डाइट से बचना चाहिए। इन द प्री स्कूल एज ग्रुप में 3 इयर्स ऑनवर्ड वाले बच्चों में स्नैक्स और मील टाइम फिक्स कर देना ज़्यादा अच्छा होता है। अगर फैमिली एक साथ बैठकर मेजर मील टाइम बिताती है तो ये बच्चों के लिए ज़्यादा हितकर होता है। कई बच्चों में ऐसा देखा गया है कि किसी एक स्पेशल फूड के लिए उनका प्रेफरेंस ज़्यादा होता है, वो एक ही तरह के फ्रूट्स या वेजिटेबल्स लेते हैं। ऐसे कंडीशन में पेरेंट्स को पैनिक नहीं होना चाहिए। बच्चे धीरे धीरे फूड प्रेफरेंस एक्सप्लोर करते हैं, उनका फूड का दायरा धीरे धीरे इंक्रीज होता है। तो हमें बच्चों की पसंद का एक फूड डेली उन्हें देना चाहिए, चाहे वो फ्रूट्स हो या वेजिटेबल्स हो। हाँ, कभी भी किसी भी तरह का गिफ्ट में हमें बच्चों को जंक फूड नहीं देना चाहिए, या ऐसा नहीं सोचना चाहिए कि बच्चा कुछ भी नहीं खा रहा है तो चलो जंक फूड या मैगी या नूडल्स खा रहा है तो उसके लिए बेहतर है। कुछ एज के बाद बच्चों के लिए न्यूट्रिशन रिक्वायरमेंट बढ़ जाती है, इसलिए बच्चों की डाइट में मिल्क की क्वांटिटी बहुत ज़्यादा देना उनके नॉर्मल न्यूट्रिशन को कम कर देता है। अगर हम मिल्क ज़्यादा देते हैं तो बच्चे सॉलिड डाइट नहीं ले पाते। ऐसे बच्चों में कुछ एक न्यूट्रिशन की डेफिशिएंसी भी देखी जाती है। मिल्क रिक्वायर्ड है, लेकिन तो बच्चों की टोटल डाइट मिल्क के ऊपर डिपेंडेंट नहीं होनी चाहिए। इनके साथ ही बच्चों में मॉर्निंग हैवी ब्रेकफास्ट की आदत हमें बहुत शुरुआती समय से डालनी चाहिए। बच्चे ओवरनाइट बिना डाइट के रहते हैं, मॉर्निंग में उठ के अगर हम उन्हें प्रॉपर ब्रेकफास्ट देते हैं तो उनके दिन भर के लिए टोटल एनर्जी उन्हें मिल जाती है और इसके बाद वो जो भी लेंगे वो बॉडी को ग्रोथ करने के लिए हेल्प करता है। हमें खुद एक नॉर्मल हेल्दी डाइट लेना चाहिए और एक नॉर्मल हेल्दी डाइट अगर हम लेंगे तभी हम अपने बच्चों के सामने एक अच्छा एग्जाम्पल्स दे पाएंगे। बच्चों की फीडिंग हैबिट इसलिए ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है क्योंकि बच्चों में ग्रोइंग नॉट ओनली फिजिकल ये मेंटल ग्रोथ भी होता है। अगर हम उन्हें न्यूट्रिशन पार्ट ज़्यादा अच्छी तरह करके रखते हैं तो बच्चे एक हेल्दी मेंटल एंड फिजिकल ग्रोथ डेवलप करते हैं। ऐसा भी माना जा रहा है कि आने वाले समय में अगर हम बच्चों की न्यूट्रिशन के ऊपर ध्यान देते हैं तो आने वाली कई सारी बीमारियां जो हेल्थ रिलेटेड या न्यूट्रिशन रिलेटेड होती हैं उनको हम अवॉइड कर सकते हैं। तो हमें कोशिश करना चाहिए बच्चों को एक हेल्दी हैबिट काफ़ी शुरुआत से अर्ली लाइफ से ही उनमें डेवलप करें, क्योंकि बाद में ये हैबिट इतनी स्ट्रांग हो जाती है कि उसे ब्रेक करना मुश्किल होता है। होप आप सभी बच्चों में ईटिंग हैबिट अर्ली डेवलप करने में हेल्प करेंगे।